बताऊंगी आपको कुछ आसान चीजें जो आपके बेबी को सर्दी खांसी जुकाम में बहुत काम आ सकती। फर्स्ट, मसाज विद मस्टर्ड ऑयल। सेकंड, 1 चम्मच शहद में थोड़ा सा अदरक का रस मिलाकर अपने बेबी को पिलाएं। थर्ड, 1 स्पून मुलेठी पाउडर को 1 ग्लास गर्म पानी में मिलाकर अपने बेबी को दिन में 2 बार दें। फोर्थ, 1 चम्मच हनी और उसमें आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर अपने बच्चे को लगातार 3 दिन तक 2 टाइम पे जरूर दें।